माशाल्लाह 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 माशाल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। देखने वालों सुनने वालों को जिन लोगों ने अभी तक हमारा साथ निभाया उनके लिए बहुत शुक्रिया, रहेगा हमारे साथ। और वक्फे से पहले हमने खुर्रम भाई से और भाभी से एक सवाल किया, एक क्लिप दिखाई और क्लिप में उनको एक जो सवाल था क्लिप से जुड़ा हुआ वो ये था कि गोल होगा या नहीं होगा। एक दफा जिन लोगों ने अभी हमें ज्वाइन किया है उनको हम दिखा देते हैं। खुर्रम भाई और भाभी ने जवाब दिया कि नहीं होगा और सही जवाब इनको जिता सकता है सुपर पावर की तरफ से बाइक। दिखाइए क्लिप और फिर हम आपको बताते हैं जवाब। रोकिएगा। ओ, खुर्रम भाई और भाभी ने जवाब दिया कि गोल नहीं होगा। आई विश यू ऑल द वेरी बेस्ट। दिल से चाहते हैं सुपर पावर की जो बाइक है वो आपके साथ जाए। अब आपका ये जवाब दुरुस्त है कि नहीं। खाने की खुशबू आई कहीं से, देखें वीडियो दिखाएं। होगा नहीं होगा, हुआ नहीं, हाँ नहीं, हाँ नहीं, हाँ हाँ। ओ वेरी सैड, बहुत अफसोस है खुर्रम भाई मुझे कि गोल हो गया और आपने कहा नहीं होगा। सुपर पावर की बाइक आप नहीं जीत सके। अब मुस्तफा भाई और भाभी के लिए अगला क्लिप है, बताते हैं सही जवाब उनको क्या जिताएगा। दिखाइए मुस्तफा भाई और भाभी के लिए अगला क्लिप। बहुत छोटा है, दोबारा दिखाइए। आई ओ बर्फानी तूफान है मुस्तफा भाई और भाभी। ये एक अदद लड़का सड़क क्रॉस कर रहा है। सवाल इस क्लिप के बाद मैं आपसे पूछूंगी। सड़कों की हालत क्या होती है आप वाकिफ हैं? एक दफा और क्लिप दिखाइए फिर मैं आपसे सवाल करूंगी। ओके, इस सवाल का सही जवाब आपको जिता सकता है तलों की तरफ से एक अदद बाइक। सवाल है मुस्तफा भाई और भाभी आपसे, बस अब स्लिप और नहीं। ये लड़का स्लिप होगा कि बच के चला जाएगा? मुझे ना देखे, मुझे नहीं पता, चुप चुप क्या होगा मुझे देखिए। स्लिप होगा, स्लिप हो जाएगा, स्लिप हो जाएगा, स्लिप हो जाएगा। फाइनल जवाब, फाइनल जवाब। मुस्तफा भाई ने फाइनल जवाब दिया कि स्लिप होगा या नहीं, ये तो वीडियो ही बताएगी। सही जवाब आपको जिता सकती है तलों की तरफ से बाइक। दिखाइए, बिस्मिल्लाह। तलों की बाइक चला के दिखाना पड़ेगा बॉस, ऐसे नहीं मानूंगी मैं कि आपने बाइक जीती। आ जाओ भाभी, तुम भी आ जाओ। तलों की बाइक मुस्तफा भाई और भाभी के लिए। वाह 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 वाह, जबरदस्त। इस पर सॉन्ग आना चाहिए, जबरदस्त। उनको यकीन ही नहीं आ रहा, उनकी शॉकिंग सिचुएशन तो देख लो, उनके एक्सप्रेशन तो देख लो, बिल्कुल शॉक में है इस वक्त, रो रही है। अल्लाह मेरा बच्चा, अल्लाह, माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। अल्लाह बहुत मुबारक करे, अल्लाह करे ये सवारी 2 से 4 हो, 4 से 6 और बहुत सारी सवारियां अल्लाह ताला आपको नसीब करे। ये आपके लिए जिंदगी में खुशियों की जो है वो शुरुआत करे मालिक परवरदिगार रमजान मुबारक के सदके। बहुत मुबारक हो भाभी, बहुत मुबारक। नहीं रहिए, अल्लाह के यहाँ देर है, देर नहीं है। रब देता है, बंदा मांगे, देने वाला रब है। ना तल्लो, ना माया खान, ना ये चैनल, ना हम तो सिर्फ वसीले बने। आपकी अमानत ही तल्लो ने भिजवा दी, हमने आपको दे दी। बहुत बहुत मुबारक हो मुस्तफा भाई और भाभी के लिए, तालियां।
अगला जो वीडियो है वो है हमारे भाई नदीम भाई और भाभी के लिए। अब तक इन्होंने जीता है अलवाइज की तरफ से पेस्टल फैन और सुरमावाला की तरफ से आयरन। दिखाते हैं इनको अगला क्लिप, पूछते हैं फिर उससे जुड़ा सवाल। निकल जाओ तुम मेरे घर से, और जिस दिन तुम्हारे पास अपनी पारसाई का सबूत हो ना, उस दिन मुझे अपनी शक्ल दिखाना। नदीम भाई और भाभी एक दफा और आपको क्लिप दिखाती हूँ, गौर से देखिए। निकल जाओ तुम मेरे घर से, और जिस दिन तुम्हारे पास अपनी पारसाई का सबूत हो ना, उस दिन मुझे अपनी शक्ल दिखाना। इतना जोर लगाया नौजवान ने, टेक्स्ट कर देता। नदीम भाई और भाभी के लिए सवाल, सही जवाब आपको जिता सकता है सहर एंटरप्राइजेस की तरफ से एक अदद बाइक। और अब आपसे सवाल है, ये लड़की घर छोड़ के जाएगी कि नहीं? ये लड़की घर छोड़कर जाएगी कि नहीं जाएगी? सही जवाब आपको जिता सकता है नदीम भाई और भाभी सहर एंटरप्राइजेस की तरफ से एक अदद बाइक। चली जाएगी, घर छोड़ के चली जाएगी। घर छोड़ के चली जाएगी, भाभी ये कह रही है। छोड़ देगी, छोड़ जाएगी, घर छोड़ जाएगी। दोबारा मशवरा करना है। ओके, हो गया। क्या छोड़ के जाएगी? घर छोड़ के जाएगी। घर छोड़ के जाएगी। ये लड़की घर छोड़ के जाएगी कि नहीं, इसका सही जवाब इनको जिता सकता है सहर एंटरप्राइज की तरफ से एक अदद बाइक। अब ये जाती है कि नहीं जाती, दिखाओ वीडियो। निकल जाओ तुम मेरे घर से, और जिस दिन तुम्हारे पास अपनी पारसाई का सबूत हो ना, उस दिन मुझे अपनी शक्ल दिखाना। तुमने सोच भी कैसे लिया कि मैं यहाँ से चली जाऊंगी? गलती नहीं बनाऊंगी हारिस, तो मैं पहले कर चुकी हूँ। यही रहूंगी मैं। उसने तो जो कहा वो कहा, आपने कैसे सोच लिया वो छोड़ के चली आएगी? आपके दिल में आ रहा था कि नहीं जाएगी? भाभी क्या कह रही है? जाना नहीं जाएगी ना, भाभी कहीं थी नहीं जाएगी। आप तीनों के आने का, शिरकत करने का और जो इनामात आपके साथ जा रहे हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं कहूंगी कि खुर्रम भाई और भाभी के साथ जाएगा सुरमा वाला की तरफ से आयरन, क्योंकि सब कुछ ना कुछ यहाँ से लेके जा रहे हैं। ये यादगार आप लोगों के साथ रहेगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आप लोगों की शिरकत का, आप लोगों की मोहब्बतों का बेहद शुक्रिया। थैंक यू सो मच भाई, वाह, वेरी नाइस। ख़वातीन हज़रात, हम आगे चलेंगे एक हमारा बहुत अहम सेगमेंट, आओ गुड़िया साथ आओ, रमूज़ इश्क, जिसमें हम अपने उलमा कराम की रहनुमाई में, उनकी मौजूदगी में कई ऐसे सवाल उठाते हैं जिनका हमें बखुदा हम खुद कोट नहीं कर पाते, कि हमें नहीं पता दीनी पहलू क्या होगा, हमें नहीं पता इसका सही जवाब क्या होगा, हमें नहीं पता इस मसले को लेकर हमें क्या करना चाहिए। अब परसों जो वाकया पेश आया वो आप लोगों के सामने था। उलमा कराम ने उनसे सही तरीके से, कल एक बच्ची आई अपना निकाहनामा लेकर कि मुझे मेरे शौहर ने तलाक दे दिया। अब देखिए ये सारे मामला जो है ना, ये रिलीजियस मामलात हैं। अब इनकी जो भी इन पर रोशनी डाल सकता है वो हमारे उलमा कराम हैं। हमारा सेगमेंट रमूज़ इश्क का शुरू करते हैं, और उससे पहले हम पढ़ेंगे थोड़ी देर बाद हमारा तलाशी गुमशुदा। रमूज़ इश्क शुरू करते हैं।